आपका नाम? पीयूष कुमार जायसवाल। पीयूष कुमार जायसवाल। आपका घर कहाँ है? झारखंड। झारखंड से आप कौन कोर्स सीखने के लिए बेलघरिया बीटीटीआई में आया था? टीवी, वॉशिंग मशीन, फ्रिज, एसी। जो फ्रिज, एसी, वॉशिंग मशीन, इतना टाइम तक अब ट्रेनिंग लिया, कैसा लगा? अच्छा लगा। प्रैक्टिकल थियोरिटिकल कोई प्रॉब्लम हुआ? नहीं। आपको सर को जो पूछा वो आंसर दिया? हाँ। अभी कोई कंपनी में काम कर रहा है? हाँ, रिलायंस कंपनी। बीटीटीआई से मिला? हाँ। गुड। ठीक से काम करो, कोई प्रॉब्लम होगा तो बीटीटीआई के साथ मुलाकात करेगा। ठीक है। थैंक यू।